सबसे खतरनाक दुश्मन वो होता है जिसके अंदर मौत का डर ही ना हो। एक ऐसा दुश्मन जिसका ना नाम हो, ना पहचान और ना चेहरा, जिसका सिर्फ एक लक्ष्य हो, बदला। कौन है तू? संजोय रीमिक्स गंगा सागर राधा कृष्णपुर से। भाइयों, सिस्टम पार देंगे। पावर पे पब्लिक ने मुझे काम दिया, काम से हुआ मेरा नाम। ये तो कौड़ी के चूजे क्या करेंगे हमें बदनाम। बेटा, जिस दिन पाला पड़ेगा हकीकत में हमसे, तू ख्वाबों में भी याद करेगा मेरा नाम, मेरा नाम। संजोय रीमिक्स राधा कृष्णपुर बारू फाड़ के रख देंगे। बेटा, ये वो नाम और आवाज है जिसे सुनकर लोग थर थर कांपने लगते हैं और ना जाने कितने लोग मेरे खौफ से हांफने लगते हैं। लोग अपने घरों के दरवाजे बंद करके यही कहते हैं, बाप रे बाप, आज फिर आसमान में काला बादल छा गया, क्योंकि मेरे मोहल्ले में आज फिर वही। संजोय रीमिक्स गंगा सागर राधा कृष्णपुर से। बेटे, हम ईंट का जवाब पत्थर से नहीं, फूल से देते हैं। फर्क ये है कि वो फूल तेरी कब्र पे होगा। संजोय रीमिक्स राधा कृष्णपुर बारूई पाड़ा। रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे। पावर पे संजोय रीमिक्स गंगा सागर राधा कृष्णपुर से।